हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। दिस इज़ महेश शाह फ्रॉम सूरत। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दिस वीडियो इज़ फॉर स्टैंडर्ड 10, सब्जेक्ट सोशल साइंस, चैप्टर नंबर 14, ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन एंड ट्रेड। सो फ्रेंड्स, इन दिस चैप्टर वी विल लर्न अबाउट द ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, कम्युनिकेशन सिस्टम एंड ट्रेड सिस्टम ऑफ आवर कंट्री। It is basically very easy chapter, but according to board examination, one short note and map work will be asked from this chapter. That is why it is very important chapter. In this video, we will study. We start with introduction. Then after we talk about the transportation. In that we talk about roads and land transportation. Then after classification of Indian roads, then after we talk about traffic problem of our country, then after we talk about railway, waterways, airways, other means of transportation, communication, trade, and finally there is an exercise given for your revision work. So these all things you learn from your lower standard. I think from third standard you learn about different kind of transportation and communication. So there is nothing new, but the datas are very important. Here you learn all kind of datas, statistical datas, which are very important for the examination. So before I start my video, I would like to tell you that like the channel, like the video, subscribe the channel and press the bell icon so you will get notification of part 2 and other videos of your social science. So let's start with the introduction. Chapter 14, Transportation, Communication and Trade. So what is the importance of transportation? That is the main thing. So this is the important. That transport technology help traders to have links with other traders. Communication helps to know what is happening in other parts of the country. Helps transport people and commodities. Help in defense of the country and shorten distances. So this is the importance. What is called transportation? So this is the definition of that. Transportation or transport, movement of the people, animal and goods from one location to another. Modes of transport includes air, road, water, cable, pipeline, different. The field can be divided into infrastructure, vehicles and operation. Transport is important because it enable trade between people, which is essential for the development of the civilization. Okay, so in simple term, what is the transportation? That movement of the people by any kind of means, that is called transportation. This is the simple term of the transportation. So earlier time, if we talk about Harappa and Mohenjo-daro civilization, there was not this kind of development was there, and due to that transportation was not like today's transportation. So it is a part of the development or growth. When your country developed and more developed, then you find the change in this kind of systems. For example, in early stage of the development, country start all kind of physical development due to economy. In that case, sometimes urban areas developed, minor facilities given in the beginning, then after road construct, gutter lines, drainage lines develop, then after road becomes more big, 2-lane, 4-lane, 6-lane highways develop, then after on highway street lights can be
developed by the government. Then after CCTV camera developed. So this is the transformation of the economy in short. Here you can see that now your country is going to develop more and more. So these are the basic need. Think about that time where the Europeans came to our country. Why did they came to our country? For trade. And what they used to came to our country, the means of transport. If ships were not available at that time, then Europeans could not reach to our country, and Britishers never ruled on us. Why they need to search new route to reach India? Because they started industrialization in Europe, and that was the impact. Now, what is the important thing to understand? That due to industrialization, what the things next to industrialization was necessary? That is transport. So today the same scenario is there. In your country, if industries are going to develop and if you are not providing them two things, transportation and communication, then ultimately that kind of industries never be florized. So this is the importance of transportation and communication, and trade is completely depend on these two factors. That is why it is very important to understand the transportation and communication system of our country. So let's take your textbook word. What is the thing is mentioned in that? The movement of people and goods from one place to another is called transportation. In general terms, the process of going from one place to another is known as transportation. The transportation has an important contribution in economic and physical progress. See, the two things are there, economic and physical progress. Due to transportation, the exchange of goods and people is made possible. So this transportation also worked during our freedom fighting time. How? That if Britishers not started railway lines and not developed different kind of roads, then people not easily met to each other, and the feeling of nationalism could not spread among all the people of our country. So this is very simple, that due to transportation it is very easy to exchange of good and the thoughts of the people. Distant places can be linked through transportation. For example, nowadays if you want to go to Kashmir to Kanyakumari, you can reach in a 7-8 hours only. The distance is more than 3000 kilometer. But due to faster transportation, now it is very easy. And due to communication, now you can see if then via social media platform, due to internet, you can contact to anyone at any time. Via call, you can contact to anyone at any time. Why? Because now communication is easy. So all the people are getting benefit, taking advantage of this faster communication. Same thing happened in transportation also. National integration and processes like industrialization and urbanization are made possible due to transportation. Earlier, there was less interaction among people in comparison with today. Now, people make use of communication equipments more and more for exchanging messages, mails, telephone, cell phones, and internet services are being used very widely. India has launched satellite for space research. This has improved the telecommunication services very much. Trade is the tertiary economic activity, third economic activity. First कौन सी है? Agriculture. Second कौन सी है? तो industries. और third जो है वो trade है. Trade encourages production activity. No country can ever be self-reliant totally. तो दुनिया की कोई भी कंट्री सेल्फ रियलेंट नहीं है,
कोई ना कोई तो रॉ मटेरियल या फिनिश प्रोडक्ट के लिए मार्केट उनको चाहिए ही है, यानी ऑल द कंट्रीज आर डिपेंड ऑन ईच अदर, सो इट हैज़ टू मेक एक्सचेंजेस विद अदर कंट्रीज. फॉर एग्जाम्पल, द एग्रो प्रोडक्ट्स ऑफ इंडिया आर सेंड टू मिडल ईस्टर्न कंट्रीज एंड वी इम्पोर्ट डेट पाम्स एंड मिनरल ऑयल्स फ्रॉम देम. तो मिडल ईस्टर्न कंट्री में कौन कौन आता है? तो सऊदी अरेबिया, ईरान, इराक, ये जो कंट्रीज है वो मिडल ईस्ट में आती है. सो व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ द सेंटेंस दैट ऑल द कंट्रीज आर डिपेंड ऑन ईच अदर. सभी कंट्री डेवलप्ड हो या डेवलपिंग हो या अनडेवलप्ड हो, सबको एक दूसरे की हेल्प की ज़रूरत है. अदरवाइज डेवलपमेंट इज़ नॉट फ्लोराइज, डेवलपमेंट इज़ नॉट डन कम्प्लीटली, और ये लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है. तो सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रांसपोर्टेशन की. सो सी, दीज आर द मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. अब ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कौन से हैं, यू ऑल नो दिस. अर्ली मैन यूज टू लीव अ वंडर लाइफ, बट आफ्टर द इन्वेंशन ऑफ एग्रीकल्चर ही स्टार्टेड लिविंग अ सेडेंटरी लाइफ. तो अर्ली ह्यूमंस जो थे, स्टार्टिंग में वो एक प्लेस से दूसरी प्लेस घूमते रहते थे. फिर जब एग्रीकल्चर की इन्वेंशन हुई तो उन्होंने सेटल लाइफ चालू की. अर्लियर ही यूज़ टू कैरी हीज थिंग्स हिमसेल्फ, स्टार्टिंग में जो भी था वो अपने हिसाब से उठा के जाते थे. इन ड्यू कोर्स ही स्टार्टेड यूजिंग एनिमल्स एज बीस्ट ऑफ बर्डन इन एग्रीकल्चर एंड एनिमल हस्बेंडरी. फिर धीरे धीरे उन्होंने एनिमल का यूज़ करना सीखा. उनके पास से सब जो हैवी वेट थे वो उठाने एनिमल को ट्रेन करते थे. इन मॉडर्न पीरियड ऑटो व्हीकल्स आर यूज मोर देन एनिमल्स इन ट्रांसपोर्टेशन. तो पहले बुलो कार्ट, हॉर्स कार्ट, ये सब चलता था, अब तो ऑटो रिक्शा, कार्स, ये सब आ गया है. द टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन आर अफेक्टेड बाई फैक्टर्स लाइक लोकेशन, क्लाइमेट, रिलीफ, ह्यूमन पॉपुलेशन एक्सेट्रा. तो ट्रांसपोर्टेशन किस टाइप का होगा उसके ऊपर जो फैक्टर्स इफेक्ट करते हैं उसमें, एक तो कौन सा लोकेशन है, जैसे डेजर्ट रीजन में कार नहीं चलेगी, वहाँ पे आपको एनिमल ही यूज़ करना पड़ेगा. माउंटेनियस रीजन में वहाँ पे भी नहीं होगा, तो ये देखना पड़ता है. फिर क्लाइमेट देखना पड़ता है कि हॉट है, कोल्ड है, रेनी है. फिर ह्यूमन पॉपुलेशन देखनी पड़ती है कि कम पॉपुलेशन होगी तो वहाँ पे कम व्हीकल होंगे, पर जहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन होगी वहाँ पे फिर मेट्रो, अलग अलग टाइप की BRTS बसेस, गवर्नमेंट बसेस, तो ये फैसिलिटी आपको डेवलप करनी पड़ती है. और जो है ये डिपेंड करता है ये सब फैक्टर के ऊपर. मोर ओवर, सम कल्चरल फैक्टर्स लाइक टेक्निकल डेवलपमेंट, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, मार्केट एंड कैपिटल इन्वेस्टमेंट, पॉलिटिकल डिसीजंस एक्सेट्रा ऑल्सो अफेक्ट द ट्रांसपोर्टेशन. पर ये जितने भी फैक्टर है वो बेसिकली डेवलपिंग नेशन में ज़्यादा इफेक्ट करते हैं, क्योंकि डेवलप नेशन के पास तो इतना पैसा है कि वो लोग कोई भी फैसिलिटी का डेवलपमेंट कर सकते हैं. ट्रांसपोर्टेशन इज़ कैरीड आउट बाई रोड्स एंड रेलवेज इन प्लेन रीजन्स. जहाँ पे प्लेन होगा, मैदान होगा, वहाँ पे आप रोड रेलवे डेवलप कर सकते हो. इन माउंटेनियस रीजन एनिमल एंड मैन आर यूज. फॉर एग्जाम्पल, याक इन द इंट्रीम प्लेसेस इन हिमालय. हिमालय में आप जाओगे तो वहाँ पे हाइट पे आपको याक जो है एनिमल है उसको यूज़ करते हैं. फॉर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स ड्यूरिंग एसेंट टू एवरेस्ट, भोटिया पीपल हु आर बेटर माउंटेनियर ऑल्सो वर्क एज लेबरर टू कैरी गुड्स. तो एवरेस्ट पे आप जाओगे जब, तो वहाँ पे भोटिया करके लोग होते हैं जो अच्छे माउंटेनियर्स होते हैं, वो इजीली उनका डेली रूटीन होता है इसलिए जल्दी चढ़ जाते हैं, उतर जाते हैं, उनको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है. तो वो लेबरर वर्क करते हैं कि हमारा जो भी गुड्स है वो उठा के ऊपर तक ले जाते हैं. इट इज़ वेरी हार्ड वर्क जॉब. बिसाइज, एलिफेंट्स, मल्स एंड हॉर्सेस आर यूज इन द माउंटेनियस फॉरेस्ट. इसके अलावा अगर फॉरेस्ट में हम देखने जाएँ तो एलिफेंट है, मुल्स है, हॉर्स है, वो भी यूज होते हैं. कैमल इज बेस्ट फॉर ट्रांसपोर्टेशन इन डेजर्ट. डेजर्ट में कैमल सबसे बेस्ट है. यू माइट हैव सीन अ वुड कटर कैरिंग वुड ऑन हिज हेड. ऑन रेलवे स्टेशन द कूलीज आर ऑल्सो सीन कैरिंग लगेज ऑन देयर हेड. शिप और अ स्मॉल बोट इज यूज एज ट्रांसपोर्ट व्हीकल नियर द सी कोस्ट और वेयर द रिवर इज फेयरली डीप एंड इज पेरेनियल. तो जहाँ पे रिवर डीप होगी वहाँ पे बोट है, छोटी छोटी बोट है, स्मॉल बोट है, वो सब यूज़ होता है.
तो इस तरह से कौन सा रीजन है, लोकेशन कौन सा है, उसके हिसाब से डिसाइड होता है कि वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम किस तरह से डेवलप होगी। अब हम बात करें तो रोड एंड लैंड ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक डायग्राम रखा है कि ऑन फुट 22.6% पीपल, बाइसिकल पे 13.1%, मोपेड मोटरसाइकिल पे 12.7%, कार्स में 2.7%, टेम्पो ऑटो रिक्शा में 3%, बसेस का यूज़ जो होता है 11.4%, ट्रेन 3.5%, वाटर ट्रांसपोर्ट 0.2%, एनी अदर 0.7% एंड नो ट्रैवल 30%। ये लोग इस तरह से व्हीकल अलग अलग यूज़ करते हैं। अब रोडवेज के टाइप हम अगर देखें तो एक्सप्रेसवे, नेशनल हाईवे, स्टेट हाईवे, डिस्ट्रिक्ट रोड और विलेज रोड, ये जो भी है वो आप लोअर स्टैंडर्ड में पढ़ के आए हो। अब यहाँ पे देखिए, द गोल ऑफ लैंड ट्रांसपोर्ट तो रिड्यूस ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, इंक्रीज परफॉर्मेंस, शॉर्ट टाइम टू डील, जनरेट एडिशनल इनकम एंड इंक्रीज सेफ्टी इन द वर्क प्लेस। तो ये इसके रोड ट्रांसपोर्ट के गोल है जो आपके टेक्स्ट बुक में नहीं है। रोडवेज वेर इम्पोर्टेंट इन ट्रांसपोर्टेशन सिंस एंशियंट टाइम्स। देर वॉज अ रोड नेटवर्क ऑफ हाईवेज ड्यूरिंग द रूल्स ऑफ सम्राट अशोक एंड चंद्रगुप्त मौर्य। उनके टाइम में भी रोड थे। किंग हर्षवर्धन जब 600 सेंचुरी में था तो वो टाइम पे भी पाटलिपुत्र से भरूच तक का उसने हाईवे बनाया था। तो देर आर लॉट्स ऑफ एग्जाम्पल्स ऑफ द हाईवेज इन अवर कंट्री, सो देर इज़ नथिंग न्यू फॉर अस। रोड्स आर कॉम्प्लीमेंट्री टू द रेलवेज, सी रूट्स एंड एयर रूट्स, क्योंकि सब जगह पे रेल नेटवर्क नहीं होता है। सी रूट में टाइम ज़्यादा जाता है, एयर रूट जो है वो कॉस्टली होता है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रोड्स आर द वाइड स्प्रेड फील्ड ऑफ देयर सर्विसेज, सेफ्टी ऑफ गुड्स, सेविंग ऑफ टाइम एंड चीप एंड मल्टी सर्विसेज। द ओनली ऑप्शन टू कनेक्ट गुड्स, मैन एंड द एरिया इज़ रोड, क्योंकि रोड जहाँ पे होगा वहाँ पे इजीली ट्रैवलिंग हो सकता है, इसलिए रोड इज़ द बेस्ट ऑप्शन। द रोड सिस्टम ऑफ इंडिया इज़ थर्ड लार्जेस्ट इन द वर्ल्ड। पूरे दुनिया में देखने जाए तो हमारे यहाँ पे दुनिया के थर्ड नंबर पे हैं हम, जहाँ पे रोड्स है, आफ्टर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एंड चाइना। अमेरिका और चाइना के बाद रोड सिस्टम सबसे डेवलप पूरी दुनिया में हमारी है, सो वी शुड प्राउड ऑन दैट। रोडवेज फ्रॉम अबाउट 83% है टोटल ट्रांसपोर्टेशन को अगर बाइफरकेट करो तो रोडवेज 83% है, रेलवेज 9% है, एयरवेज 6% है, वाटरवेज जो है 2% है। टोटल नेशनल ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में अब क्लासिफिकेशन ऑफ द रोड जो मैंने अभी आपको दिखाया है यहाँ पे, तो क्लासिफिकेशन ऑफ इंडियन रोड्स आर नेशनल हाईवे, स्टेट हाईवेज, डिस्ट्रिक्ट रोड्स, विलेज अप्रोच रोड एंड बॉर्डर रोड्स। ये पांच अलग अलग टाइप के रोड है। उसमें सबसे पहले हम बात करते हैं नेशनल हाईवेज की। हाईवेज आर इम्पोर्टेंट नॉट ओनली फॉर द इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ डेवलपमेंट पॉइंट ऑफ व्यू बट ऑल्सो फ्रॉम द सेफ्टी पॉइंट। तो हाईवेज जो है वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो ठीक है पर सेफ्टी पर्पस के लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है। जैसे अभी हमारे लद्दाख में चाइना के साथ में क्लैशेस हो रहे हैं, पर क्यों, उसका रीज़न जो है वही यही है कि हम लोग वहाँ पे रोड्स बना रहे हैं। द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द कंस्ट्रक्शन ऑफ दिस हाईवेज रेस्ट विद द सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि नेशनल हाईवे है तो नेशनल हाईवे की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, सेंट्रल गवर्नमेंट की। द स्टेट कैपिटल्स, लार्ज इंडस्ट्रियल एंड कॉमर्शियल सिटीज एंड मेजर पोर्ट्स आर इंटर कनेक्टेड बाई दिस हाईवेज। दिस रोड्स ऑल्सो कनेक्ट इंडिया विथ नेबरिंग कंट्रीज लाइक म्यांमार, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, चाइना। नेशनल हाईवे नंबर 44 इज द लॉन्गेस्ट हाईवे ऑफ द कंट्री एंड इट कनेक्ट श्रीनगर विथ कन्याकुमारी। तो ये नेशनल हाईवे नंबर 44 है, आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ श्रीनगर से लेके यहाँ कन्याकुमारी तक ये पूरा इतना लंबा हाईवे है। फोर मेट्रो सिटीज दिल्ली, मुंबई, चेन्नई एंड कोलकाता विल बी इंटरलिंक बाय गोल्डन क्वाड्रिलेटर हाईवे सिस्टम। तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे अगर आप देखो तो
ये जो है ये पूरा ये गोल्डन क्वाड्रिलेटर हाईवे सिस्टम है जो इंडिया के चार मेन जो सिटीज़ है उसको जोड़ता है। नेशनल हाईवे नंबर 27, 41, 47, 141, 147 एक्सेट्रा पासिस थ्रू गुजरात। गुजरात में से कौन कौन से पास होते हैं तो यहाँ पे है मैप में, तो 27, 41, 47, 141 एंड 147 टोटल पांच जो हाईवेज़ हैं वो गुजरात में से पास होते हैं। दिस नंबर आर चेंज बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन 2011। तो ये हाईवेज़ के जो नंबर होते हैं वो गवर्नमेंट अपने हिसाब से चेंज करते रहते हैं। ये हाईवे नंबर 44 यहाँ पे आपको पूरा दिखेगा, ये देखिए यहाँ से चालू होके यहाँ तक। और ये पूरा रोड नेटवर्क 12 वर्टिकल नॉर्थ साउथ एंड 15 हॉरिजॉन्टल ईस्ट वेस्ट ग्रिड, कितना किलोमीटर हम कवर करते हैं वो भी यहाँ पे है। करंटली 18,800 किलोमीटर ऑफ 30,100 किलोमीटर ऑफ नेशनल हाईवेज इज़ फोर लेन, बैलेंस 6,500 किलोमीटर स्टेट एंड अदर रोड्स नीड टू बी मेड नेशनल हाईवे विथ फोर लेंस। तो जैसे जैसे डेवलपमेंट होता है वैसे वैसे स्टेट हाईवेज़ को नेशनल हाईवे में कन्वर्ट किया जाता है। देखिए नेशनल हाईवे नंबर 44 इज़ द लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे इन इंडिया विथ अ लेंथ ऑफ 3,445 किलोमीटर, इतना लंबा है ये। कंसिडरिंग फ्रॉम टोटल पॉपुलेशन ऑफ व्यू चंडीगढ़ पौंडीचेरी दिल्ली गोवा स्टेट्स हैव मोर नंबर ऑफ नेशनल हाईवेज़। नेक्स्ट कम द स्टेट्स ऑफ मिजोरम अरुणाचल प्रदेश मेघालय मणिपुर एक्सेट्रा। द टोटल लेंथ ऑफ नेशनल हाईवे इज़ लेस इन दोज सिटीज स्टेट्स लाइक यूपी वेस्ट बंगाल बिहार मध्य प्रदेश राजस्थान महाराष्ट्र एंड गुजरात वेयर देर इज़ मोर पॉपुलेशन। तो पॉपुलेशन के हिसाब से अगर हाईवेज कम है ऐसे स्टेट में अगर नाम देखने जाए तो उसमें आता है उत्तर प्रदेश वेस्ट बंगाल बिहार मध्य प्रदेश राजस्थान महाराष्ट्र और गुजरात। तो ये ट्रिकी क्वेश्चन है जो एग्ज़ाम में इस तरह से भी पूछा जा सकता है। दैट मेंशन द स्टेट विच हैविंग हाई पॉपुलेशन एंड लेस नंबर ऑफ हाईवेज नेशनल हाईवेज। तो ये नाम आपको याद रखने हैं। उसके बाद जो आता है वो है स्टेट हाईवेज। तो ये है स्टेट हाईवेज। देर आर मेन रोड्स रनिंग विद इन द स्टेट्स, दे कनेक्ट इम्पोर्टेंट टाउन सिटीज ऑफ स्टेट विद नेशनल हाईवेज। दिस आर जनरली वन लेन बट टू लेन्स आर ऑलवेज बी प्रिफर्ड। दे हैव मॉडर्न टाइप ऑफ बिटुमिनियस और कॉन्क्रीट सर्फेसिंग। The construction and maintenance of these roads are usually carried out by the state government. तो सिंपल टर्म है कि जो स्टेट गवर्नमेंट की अथॉरिटी में आता है और जो स्टेट के सिटीज़ को कनेक्ट करता है वो स्टेट हाईवे हो गया। ये अलग अलग टाइप के माइलस्टोन है जिससे आपको पता चले कि किस तरह का कलर होगा तो वो कौन सा हाईवे होगा। तो येल्लो कलर इंडिकेट नेशनल हाईवेज, ग्रीन स्टेट, ब्लैक सिटी डिस्ट्रिक्ट रोड एंड रेड जो होता है वो रूरल विलेज रोड के लिए यूज़ होता है। स्टेट हाईवेज आर इम्पोर्टेंट फॉर द ट्रेड एंड इंडस्ट्रीज। दिस रोड्स आर कनेक्टेड टू ऑल डिस्ट्रिक्ट एंड द नेशनल हाईवेज। द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द कंस्ट्रक्शन एंड मेंटेनेंस ऑफ दिस रोड्स लाइज विद द स्टेट गवर्नमेंट्स। उसके बाद आता है डिस्ट्रिक्ट रोड। These roads connect villages and the main cities with the district headquarters and the headquarters of talukas and districts. Earlier these were all unmetal road, yani kacche road the, but now most of them are converted into metal road, pakke road bana diye gaye hain. These are maintained by district panchayat. To iski jo responsibility hai wo district panchayat ki hoti hai. Uske baad aata hai village road, jo village ko डिस्ट्रिक्ट से कनेक्ट करता है वो विलेज रोड। द कंस्ट्रक्शन एंड द मेंटेनेंस ऑफ दिस रोड इज डन बाय ग्राम पंचायत। दिस रोड विच कनेक्ट द रोड पासिंग द विलेजेस आर अनमेटल एंड सो दिस आर नॉट यूजफुल इन रेनी सीजन। अंडर प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना अटेम्प्ट्स आर मेड, ये नाम याद रखना, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना अटेम्प्ट्स आर मेड टू इम्प्रूव द विलेज ट्रांसपोर्टेशन। Under the scheme, a large-scale work is undertaken to convert these roads into metal road. So, Pradhan Mantri
ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत जितने भी विलेज रोड है, जो कच्चे रोड है, अनमेटल रोड है, उनको मेटल रोड में कन्वर्ट करने का वर्कआउट चालू हो गया है। उसके बाद आता है बॉर्डर रोड्स, जो बॉर्डर पे होते हैं वो बॉर्डर रोड्स। तो यहाँ पे हमारी बॉर्डर बहुत सारी कंट्रीज से मिलती है, तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे बॉर्डर रोड हैं, जैसे बांग्लादेश है, म्यांमार है, नेपाल है, भूटान है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन वॉज एस्टैब्लिश इन 1960। ये ईयर आपको याद रखना है, 1960 में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन एस्टैब्लिश हुई थी। दिस ऑर्गेनाइजेशन कंस्ट्रक्ट्स रोड्स इन द बॉर्डर एरिया फॉर द डिफेंस ऑफ द कंट्री एंड फॉर प्रोटेक्शन। इट अंडरटेक्स वर्क लाइक कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड्स इन इनएक्सेसिबल रिमोट एरिया एंड इट्स मेंटेनेंस टू क्लियर स्नो एक्सेट्रा। तो बॉर्डर रोड जो है वो कंट्री की इंटीग्रिटी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी जैसे मैंने बोला कि लद्दाख वाला हमारा इश्यू चल रहा है, उसका मेन रीज़न यही है कि चाइना को ये प्रॉब्लम है कि हम लोग बॉर्डर रीजन में रोड्स डेवलप कर रहे हैं, और ये जो गोल्डन क्वाड्रिलेटर हाईवे जो है वो यहाँ पे क्लियरली आपको दिख रहा है। ये देखिए, यहाँ पे दिल्ली, यहाँ पे मुंबई, चेन्नई और कोलकाता, ये पूरा इस तरह से क्वाड्रिलेटर बनता है। तो इससे जो टाइमिंग है वो बहुत कम हो जाने वाली है जब ये स्टार्ट हो जाएगा तब। इसके बाद एक नया टाइप है रोड का जिसको हम बोलते हैं एक्सप्रेस हाईवे। तो यहाँ पे देखिए, एक्सप्रेस हाईवे के मैंने लिस्ट एक रखी है, वेस्टर्न फ्रीवे मुंबई, ईस्टर्न फ्रीवे मुंबई, मुंबई नासिक एक्सप्रेस, कुंडली मानसर पलवल एक्सप्रेस, दिल्ली ईस्टर्न फेरिसिबल एक्सप्रेस, पठानकोट अजमेर एक्सप्रेस, गंगा एक्सप्रेस, यमुना एक्सप्रेस, बमरोली अल्थान एक्सप्रेस, अपर गंगा कैनल एक्सप्रेस, चेन्नई पोर्ट, हुंगुड हॉस्पेट, हैदराबाद, सूरतकल बी सी रोड, रायपुर बैसलपुर एक्सप्रेस। टोटल जो हमारे एक्सप्रेस वे की लेंथ है वो 2,607.46 किलोमीटर की है। कौन से स्टेट में है ये भी यहाँ पे मेंशन है, ये भी यही लिस्ट है। मुंबई पुणे एक्सप्रेस महाराष्ट्र में, अहमदाबाद वडोदरा एक्सप्रेस गुजरात में, अलाहाबाद बाईपास उत्तर प्रदेश में। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं। देर आर सजेस्टेड इन थर्ड रोड डेवलपमेंट प्लान 1981 to 2001। दीज आर यूज टू कनेक्ट द मेट्रोपोलिटन सिटीज़ लाइक मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई। दे हैव द हाइएस्ट डिज़ाइन स्पीड, दे शुड हैव एटलीस्ट फोर लेंस। उसकी लेंथ जो होती है वो फोर लेन होती है और उसके ऊपर स्पीड काफ़ी अच्छी होती है। वहाँ पर बीच में कहीं पर भी कोई भी जात का डिस्ट्रक्शन या तो कोई भी प्रॉब्लम हो ऐसा नहीं होता है। तो एक्सप्रेस हाईवे, एक्सप्रेस वेज आर ऑल्सो कॉल्ड द्रुत गति मार्ग। व्हीकल्स कैन बी ड्रिवन विदाउट एनी ऑब्स्ट्रक्शन ऑन दिस हाईवेज ऑफ फोर और सिक्स लेन्स। ओवर ब्रिजेज आर कंस्ट्रक्टेड अलोंग दिस हाईवेज वेर एवर देर इज अ रेलवे क्रॉसिंग और अ क्रॉस रोड। अहमदाबाद वडोदरा एक्सप्रेस हाईवे इन गुजरात इज एन एग्जाम्पल ऑफ दिस। A toll tax has to be paid for using this highway. Roads have been constructed connecting all major ports of the nation. तो एक्सप्रेस हाईवे यूज़ करने से टाइमिंग बहुत बच जाता है, स्पीड लिमिट भी काफ़ी होती है और हमें ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होती है। यहाँ पर देखिए, पुणे अहमदनगर औरंगाबाद जो है वो 220 किलोमीटर का है, इंदौर मुंबई जो है वो 515, पुणे बेंगलुरु 745, वाराणसी रांची 650 किलोमीटर, खारंगपुर कोलकाता 120 किलोमीटर और चेन्नई और ट्रिची 310 किलोमीटर। तो ये हमारे इंडिया के एक्सप्रेस हाईवे हैं। अब ट्रैफिक प्रॉब्लम, जब ना डेवलपमेंट हुआ है तो ट्रैफिक प्रॉब्लम भी होगा। तो ये देखिए किस तरह से ट्रैफिक जाम होता है। ओवर ब्रिजेस, बाईपास रोड्स एंड रिंग रोड्स अराउंड द सिटीज़ आर कंस्ट्रक्टेड टू अवॉइड द ट्रैफिक प्रॉब्लम इन लार्जर सिटीज़। हाउएवर द ट्रैफिक प्रॉब्लम्स गो एस्ट्री इन मेट्रोपोलिटन सिटीज़ ड्यू टू द इंक्रीज इन व्हीकल। तो ये जो ट्रैफिक का प्रॉब्लम है वो डे बाई डे हमारा बढ़ता जा रहा है।
द अर्बन रोड्स कनेक्ट टू वाइडन कंपेयर टू द इंक्रीज पॉपुलेशन एंड इंक्रीज नंबर ऑफ व्हीकल्स विथ इंक्रीजिंग एनक्रोचमेंट अलोंग द रोड ट्रैफिक जैम सीन्स हैव बीन बिकम वेरी कॉमन ड्यूरिंग पीक आवर्स इन सिटीज. पीक आवर यानी जो ऑफिस जॉब के लिए जाने के जो स्पेशल टाइम होता है 11 to 6 वो पीक आवर बोला जाता है. ट्रैफिक जैम इज ऑल्सो कॉज्ड ड्यू टू मैरिज processions, social processions and other processions. In cities like Delhi, the traffic jam does not get cleared for many hours. So those going for important work, examine passengers heading towards the railway station, airport and patients needing immediate treatment unable to reach hospitals are put to inconvenience. तो ट्रैफिक जाम की वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं, बहुत सारे लोगों के इम्पोर्टेंट वर्क होते हैं वो छूट जाते हैं, किसी को एग्ज़ाम देने जाना है, कोई इमरजेंसी है, मेडिकल इमरजेंसी है, तो यहाँ पे ये सब प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं. तो उसके लिए ट्रैफिक अवेयरनेस होनी बहुत ज़रूरी है. तो उसके लिए कुछ सजेशन है, जैसे आप भी कुछ अपने हिसाब से भी प्रिपेयर कर सकते हो और गवर्नमेंट को आप सजेस्ट कर सकते हो. Dedicated bus lane with high quality buses, better frequency and better operating speed. तो BRTS उसका ही एक result है. Control of parking through universal pay and park in parking facilities. Improvement of pedestrian facilities and introduction of skywalks and proper pedestrian footpath. Use of more public transport than private transport. There should be proper signboards at each and every junction which may help to reduce traffic. तो ये सब बेसिक हैं फीचर्स. इग्नोरेंस ऑफ ट्रैफिक रूल, ट्रैफिक रूल ट्रैफिक क्यों होता है, तो ट्रैफिक रूल फॉलो नहीं करते, नैरो रोड्स होते हैं, मिक्स ट्रैफिक होता है, एब्सेंस ऑफ बाईपास, लेक ऑफ पेडेस्ट्रियन फैसिलिटी, इनएडिक्वेट पार्किंग प्लेस, एनक्रोचमेंट एंड लार्ज नंबर ऑफ ऑटो रिक्शो, नो लेन सिस्टम एंड डिसिप्लिन, इनएडिक्वेट एंड इनसफिशियंट पब्लिक ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, सेवियर कंजेशन ऑन मोस्ट ऑफ द सिटी रोड्स ड्यूरिंग पीक आवर्स. और इसमें सबसे बेस्ट जो है वो यही है कि हमारी अवेयरनेस कम हो रही है, क्योंकि डेवलप नेशन में आप जाके देखोगे तो वहाँ पे इतने सारे प्रॉब्लम नहीं है जितने यहाँ पे. तो आपके टेक्स्ट बुक में कुछ सॉल्यूशन लिखे वो देखते हैं. इफ़ यू आर अ स्टूडेंट एंड इफ़ यू डू नॉट हैव अ ड्राइविंग लाइसेंस यू शुड नॉट ड्राइव अ व्हीकल. तो आप 10th में हो, आपके पास अभी लाइसेंस नहीं है, तो आप व्हीकल यूज़ नहीं कर सकते हो, पर आप में से बहुत सारे व्हीकल लेके स्कूल जाते हैं. यू कैन कंट्रीब्यूट दिस वे इन सॉल्विंग ट्रैफिक प्रॉब्लम. तो अगर आप व्हीकल लेके नहीं जाते हो तो आप इसमें हेल्प कर रहे हो. सेकंड, डू नॉट ओवरटेक अनलेस इट इज़ नेसेसरी. खाली स्पीड में चलाने का कोई मीनिंग नहीं है. टू व्हीलर्स लाइक साइकिल स्कूटर एक्सेट्रा शुड बी ड्रिवन ओनली ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द रोड. बीच में नहीं चलाना चाहिए, लेफ्ट साइड में चलाना चाहिए. डू नॉट यूज़ मोबाइल फोन वाइल ड्राइविंग इफ इट इज़ इनएविटेबल. सो द साइड स्टॉप द व्हीकल ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द रोड एंड देन ओनली टॉक इन द सेल फोन. अलाउ द व्हीकल्स लाइक 108 एम्बुलेंस एंड फायर ब्रिगेड टू पास फर्स्ट. डू नॉट क्रिएट नॉइज बाई ब्लोइंग अननेसेसरी हॉर्न. Follow the rules of traffic. Walk down to nearby places or use a cycle. At night, use dipper only if it is absolutely necessary. Keep safe distance between two vehicles while driving. A regular maintenance and repairing work of the vehicle should be carried out periodically. Oil change karana hai, services karani hai. Wo 3-4 month mein hume ek bar karana chahiye. Fire extinguisher and a first aid box must be kept invariably in the vehicle. Before driving, check whether there is enough fuel, proper air pressure in the tires, and whether there is any mechanical defect in the vehicle. Also maintain a sharp wheel in the vehicle. All passengers sitting in the vehicle must be seat belt invariably. Seat belt compulsory banna hai. Put up a radium strip and a reflector on the rear of the vehicle without fail. The vehicle should be stopped while waiting at the railway crossing or at the other signal to save the fuel. जब भी ट्रैफिक सिग्नल पे होते हो तो इंजन ऑफ कर देना चाहिए. The driver must know the traffic rules beforehand. ड्राइवर जो ड्राइविंग कर रहा है उसको सब रूल पता ही होने चाहिए.
इट इज़ नेसेसरी फॉर द ड्राइवर टू टेक इनफ स्लीप। ड्राइवर जो है, जो लॉन्ग ड्राइव करते हैं, उनको रेस्ट कंप्लीट मिलना चाहिए। अगर उसको रेस्ट नहीं मिला है तो फिर एक्सीडेंट होने के चांसेस है। डू नॉट ड्राइव द व्हीकल ऑन द ऑपोजिट साइड ऑफ अ वन वे रोड। रॉन्ग डिरेक्शन में ना चलाए। द ड्राइवर शुड यूज़ बोथ द साइड मिरर एज वेल एज द मिरर इन द सेंटर। फोर व्हील में सेंटर में मिरर आता है तो तीनों तीन मिरर यूज़ करने चाहिए। द व्हीकल शुड बी पार्क्ड एट अ फिक्स्ड प्लेस एंड इन सच अ वे दैट इट मस्ट नॉट बिकम हाइंड्रेंस। व्हीकल अपना इस तरह से पार्क करना चाहिए कि जिससे दूसरों को दिक्कत ना हो। द ब्रेक लाइट्स ऑफ ऑल व्हीकल्स मस्ट बी वर्किंग वाइल टेकिंग अ लेफ्ट और राइट टर्न। द रिस्पेक्टिव इंडिकेटर्स मस्ट बी यूज। इफ देर इज अ लाइन ड्रॉन ऑन द स्टेट हाईवे और एक्सप्रेस हाईवे, द स्पीडिंग व्हीकल्स शुड बी ड्राइव इन द स्पेसिफिक लेन। द हैवी व्हीकल्स शुड बी ड्रिवन ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द रोड ओनली। डू नॉट एकोमोडेट पैसेंजर इन द हैवी व्हीकल्स ट्रांसपोर्टिंग गुड्स। जो व्हीकल गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए यूज़ होते हैं उसमें पैसेंजर को नहीं बिठाना चाहिए। ऑलवेज कीप वॉच ऑन स्पीड लिमिट ऑफ व्हीकल वाइल ड्राइविंग। एट द टाइम ऑफ एन एक्सीडेंट कीप योर व्हीकल इन द स्पेसिफिक लेन एंड कोऑपरेट इन मेंटेनिंग द ट्रैफिक अरेंजमेंट। कहीं पर रोड पर ट्रैफिक हो गया, अगर हमें देखना है तो हमें हमारा व्हीकल अच्छे से पार्क करके देखना है, अदरवाइज वहाँ खड़े खड़े चालू बाइक पे देखना नहीं है। इफ़ यू कम अक्रॉस एन एक्सीडेंट ऑन द रोड, इमीजिएटली इन्फॉर्म ऑन नंबर 108 एंड बी हेल्पफुल इन टेकिंग द इंजर्ड पीपल टू द सुटेबल प्लेस गेट प्रॉपर ट्रीटमेंट। कहीं पे आपने एक्सीडेंट देखा तो इमीजिएटली 108 पे आप कॉल कीजिए। द टू व्हीलर्स राइडर मस्ट वेयर हेलमेट वाइल ड्राइविंग। टू व्हीलर जो भी चलाते हैं उनको हेलमेट कंपलसरी पहनना चाहिए। रिड्यूस द स्पीड ऑफ द व्हीकल वाइल अप्रोचिंग टू अ टर्न। जब आप टर्न ले रहे हो तब स्पीड एकदम से कम कर देनी चाहिए। डू नॉट ब्लो हॉर्न वाइल पासिंग थ्रू द नो हॉर्न जोन सच एज अ स्कूल और हॉस्पिटल एंड मेंटेन द स्पीड लिमिट। तो अगर स्कूल या हॉस्पिटल के पास से जा रहे हैं या तो जहाँ पे नो हॉर्न का बोर्ड आपको दिखाई दे वहाँ पे आपको हॉर्न नहीं बजाना चाहिए। रिड्यूस द स्पीड ऑफ द व्हीकल वाइल अप्रोचिंग टू अ बम्प। जहाँ पे बीच में बम्पर आता है वहाँ पे भी आपको स्पीड कम कर देनी है, अदरवाइज आपका एक्सीडेंट हो सकता है, आपको चोट लग सकती है, आपकी जान जा सकती है या आपका जो व्हीकल है वो डैमेज हो सकता है। तो दीज आर द सॉल्यूशन ऑफ द सॉल्विंग द ट्रैफिक प्रॉब्लम्स। तो दिस इज़ द थिंग ऑफ दिस चैप्टर दिस टॉप टूडेज वीडियो। इन नेक्स्ट वीडियो वी टॉक अबाउट रेलवेज एंड एयरवेज। So here, if you are having any kind of problem, you ask your question, and as I told you that like the video, share the video, subscribe the channel and press the bell icon. Till then, stay home, stay safe. God bless you. Thank you very much.